नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो चौहान इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेरिमेंट चैनल और मैं आपके साथ आपका दोस्त अवधेश चौहान उत्तर प्रदेश अलीगढ़ से हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो में सीलिंग फैन की बेरिंग चेंज करके दिखाऊंगा और जो इलेक्ट्रा कंपनी का फैन है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस फैन की बेरिंग चेंज करने से पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि इसकी बेरिंग खराब है या सही है। तो इसकी बेरिंग चेक करने का एक तरीका होता है। तो सबसे पहले हमें इस फैन को इस पोजीशन में रखना है और इसकी शाफ्ट को हमें आगे से पकड़ना है, फिर इसको हिला के देखना है इसमें आवाज तो नहीं आ रही। तो देखिए मैं आपको इसकी आवाज देखिए, ये वीडियो में नहीं दिखाई देगा लेकिन इसमें आवाज आ रही है। इसकी बेरिंग कटी हुई है। एक इसकी पहचान ये है और इसकी बेरिंग चेक करने की दूसरी पहचान ये है, जैसे आपका फैन जो है छत पर लगा हुआ है, चल रहा है, उस पोजीशन में जैसे ये इस तरीके से झटका लेता है, इसका पाइप ऊपर वाला चलते में झटका देगा, खट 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 करेगा। तो उस पोजीशन में भी इसकी बेरिंग खराब होती है और बेरिंग ज्यादा खराब हो जाती है तो हमारा फैन जो है चिपक जाता है, इसकी शाफ्ट और ये चिपट जाएगी। फैन की अब एक अजीब तरीका की आवाज आएगी, हुन की आएगी। उसे थोड़ा घुमा दोगे तो फिर चलेगा, फिर झटका लेगा। उस पोजीशन में भी इसकी बेरिंग खराब होती है। पंखा चिपकता है और झटका लेता है, वो क्यों लेता है मैं आपको उसको खोल के दिखा दूं एक बार। देखिए ये इस फैन का स्टेटर है। इसमें हर एक स्लॉट में हमारी मैग्नेट बनती है, एक स्लॉट में उल्टी और एक स्लॉट में सीधी। तो इसमें मैग्नेट बनती है और इसके ऊपर ये कड़ा लगा रहता है। तो इसमें बेरिंग में गैप हो जाएगा तो स्टेटर साइड में आ जाएगा, तो इस कड़े से चिपक जाता है। इसकी मैग्नेट जो है इस कड़े से चिपक जाएगी तो ये इसमें पंखे में झटके मारने की समस्या आएगी और चिपकने की परेशानी आएगी। और इस स्टेटर में जो है हल्की जगह रहती है, पेपर बराबर जगह रहती है और बेरिंग घिसने के कारण भी ऊपर साइड में जैसे आ जाएगा तो इसकी यहाँ जगह खत्म हो जाएगी, तो इसका कड़ा चिपकने लग जाता है। और देखिए ये पंखा झटका भी ले नहीं रहा है और काफी स्पीड में चल रहा है, लेकिन इसमें आवाज चिक चिक की आ रही है, चिक चिक किच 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 की आवाज आ रही है। तो उस पोजीशन में इसकी बेरिंग जो है वो ग्रीसिंग मांग रही होती है, तो फिर हमें उसमें ग्रीस लगाना पड़ता है। देखिए फैन में जो बेरिंग लगी होती है वो इस तरीका की लगी होती है और जो हमें ग्रीस लगाना होता है इसकी जाली के ऊपर लगाना होता है। इसमें देखिए जैसे कैप लगा हुआ है तो ये पेचकस से निकल जाएगा। और इसमें ग्रीस लगाने से पहले हमें ये ध्यान देना पड़ता है कि इसकी जो जाली जो है ये खराब तो नहीं, टूट तो नहीं रही है। अगर ये टूट रही होगी तो ये बेरिंग हमारी बेकार है, तो इसमें ग्रीस करना बेकार है। और बेरिंग में आप कोई सा भी ग्रीस लगा सकते हैं जो आपको बढ़िया क्वालिटी का लगे। इस तरीका से इसकी ग्रीसिंग हो जाती है। जैसे ये बेरिंग है, ये ग्रीस इस तरीका से इसमें लगता है, दबा दबा के लगता है, इसमें अंदर गोली में नीचे पहुंच जाएगी ये ग्रीस। अब देखिए ये फैन है, इसकी जाली को हम चेक करते हैं सही है या खराब है। तो देखिए यहाँ पर ये जाली इसकी टूटी हुई है, इसमें गैप अलग दिखाई दे रहा है। देखो इसकी जाली यहाँ टूटी हुई है, ये जाली अलग देखो यहाँ निकल रही है। इसमें ग्रीस करना बेकार है, इसमें ग्रीस नहीं होगा तो इसकी बेरिंग जो है चेंज ही करनी पड़ेगी हमें। अब इसमें बेरिंग निकालने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसके ये वायर जो है यहाँ 3-4 वायर होते हैं, तो यहाँ ऊपर को निकालने होते हैं इस सुराख से। अगर यहाँ डायरेक्ट आप निकालोगे बेरिंग को तो ये कट जाएंगे यहाँ से, तो इन्हें अंदर से निकाल के ऊपर को खींच लेते हैं इस तरीका से। फैन को किसी लकड़ी के गट्टे पे उल्टा इस तरीका से ठोक के निकाल देते हैं इसके कैप को, इसका स्टेटर जो है बाहर आ जाता है। देखिए इसकी बेरिंग पुलर से निकलती है। अगर आपके पास बेरिंग पुलर नहीं है तो आप देसी जुगाड़ भी रख सकते हैं। देखिए ये एंगल है, ये एंगल एक इस तरीका से लगाओगे इसमें और एक इधर की साइड से लगाओगे, लेकिन ये एंगल आपको बड़ी लगानी पड़ेगी, लगभग थोड़ी बाहर निकले। एक यहाँ कोई ईंट या लकड़ी का गट्टा लगा लोगे, एक यहाँ, फिर ऊपर से यहाँ कोई छेन या सुम भी रख के ठोक दोगे तो ये बेरिंग निकल जाएगी। और मेरे पास जो फिलहाल बेरिंग पुलर है तो मैं इसकी बेरिंग जो है बेरिंग पुलर से ही निकालूंगा। अगर आप इसको बनाना चाहते हैं तो इसकी वीडियो जो है हमारे चैनल में पड़ी हुई है, वहां से आप देख के इसे बना सकते हैं। बहुत ही सस्ते दामों में बन जाता है।
देखिए इस तरीका से हमें यहाँ फिट कर लेना है। अब देखिए इस फैन की ये बेरिंग यहाँ निकल चुकी है। और देखिए मान लो ये बेरिंग अगर हमारी इस कैप में अंदर फंसी रह जाती तो इसे कैसे निकालते। अब मान लो ये इस कैप में है तो इसको निकालने का क्या तरीका है। तो उसके लिए देखिए बेरिंग पुलर है, इसकी वीडियो भी हमारे YouTube चैनल में पड़ी हुई है, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो इस तरीका से इस बेरिंग में फिट हो जाएगा, उसकी पत्ती बीच में यहाँ आ जाएगी। इसके ऊपर से इसकी धिमरी हमें कस देनी है और ये ऊपर निकल आएगी। फिलहाल ये बेरिंग ढीली है तो ये वैसे ही निकल आई। मान लो आपके पास ये बेरिंग पुलर नहीं है तो उस कंडीशन में इस बेरिंग को कैसे निकालोगे। तो उसके लिए एक देसी जुगाड़ होता है, जब हमें एक 10 नंबर का बोल्ट रखना है इसके अंदर, इसकी धिमरी जो है बराबर में लगा देनी है। अगर ये धिमरी जो है थोड़ी मोटी पड़ रही है तो कोई इसमें पतला बोल्ट लगा देंगे साइड में, तो हमारे बोल्ट एक साइड में पहुंच जाएगा। फिर इसको किसी प्लास से खींच के निकाल लेना है, हथौड़ी से ठोक के ये निकल आएगी बेरिंग इस तरीका से, क्योंकि ये बेरिंग में अंदर फंस जाता है बोल्ट, इसकी पेंदी जो है। अब देखिए इस फैन में ये ऊपर वाला कैप है, इसमें भी ये बेरिंग लगी हुई है। तो इसको निकालने का तरीका ये होता है, इसमें पेचकस लगा के इसको ठोक के भी निकाला जा सकता है। अगर बेरिंग टाइट है तो उसे हथौड़ी की सहायता से निकाला जा सकता है, ये बड़े आसानी से निकल जाएगी। अब देखिए ये भी इसकी बेरिंग निकल गई है। अब देखिए इस फैन में इन दोनों बेरिंग के सेट को डाल देंगे। इसमें एक बड़ी बेरिंग है और एक छोटी बेरिंग है। बड़ी बेरिंग का नंबर जो है ये 6202 होता है, छोटी बेरिंग जो उसका नंबर 6201 होता है। इन दोनों को इसमें फिट कर देंगे। अब इस बेरिंग को हमें इस कैप में इस तरीका से रखना है और इसको हथौड़ी से ठोक देना है। अब देखिए इसमें एक बेरिंग जो फिट हो गई। और इसी तरीका से हमें दूसरे कैप में भी इस बेरिंग को यहाँ हथौड़ी से फिट कर देना है। देखिए यहाँ इस कैप में ये बेरिंग जो ढीली है, अगर ढीली होगी तो ये बेरिंग इस साइड किसके किनारी कट जाएंगी, अंदर से नहीं घूमेगी, इस साइड से ही घूमेगी। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना है, इसकी साइड को हथौड़े से ठोक ठोक के चारों साइड को इसको हल्का हल्का ठोक देना है। अब इस बेरिंग को रख के देखते हैं। अब देखिए ये टाइट हो जाएगी। अब देखिए ये बेरिंग इस कैप में काफी टाइट आई है। अब ये देखिए निकल भी नहीं रही, बेरिंग फिट हो गई। अब इसका बेरिंग डालने का तरीका तो यही है। अब इसके स्टेटर को हम जो है इस बेरिंग में इस तरीका से लगा देंगे और इसके नीचे वाले कैप को भी हम इसी तरीका से लगा देंगे इसमें। और इसके कनेक्शन अगर आपकी समझ में नहीं आते तो इसके कनेक्शन की वीडियो हमारे चैनल में पड़ी हुई है, आप वहां से देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।